जब आप तरबूज को आधा काटते हैं और फिर दोबारा आधा करते हैं, फिर उसके टुकड़े बनाते हैं, तो जब आप खाते हैं तो उसका मीठा और चिपचिपा रस आपके चेहरे पर लग जाता है। और चूंकि इसके टुकड़े मुंह में पूरे नहीं आते, इसलिए कुछ फल जाया हो जाता है। इसके बजाय तरबूज को छोटे रुख यानी चौड़ाई की तरफ से आधा काटें और उसे उल्टा रखते हैं। फिर एक सिम्त में बराबर बराबर लंबी कट लगाएं और इसी तरह दूसरी सिम्त में भी, ताकि जालीदार शक्ल बन जाए। अब जब आप एक टुकड़ा निकालेंगे तो ज्यादातर टुकड़े इतने छोटे होंगे कि आसानी से मुंह में आ जाएं।